जय जगन्नाथ मो चैनल को मुझे स्वागत करुच्ची। तो आपन जदि मो चैनल रे नुआ आछंती तो सब्सक्राइब करनियंतु और पाखरे थिबा बेल आइकन को मध्य क्लिक करनियंतु जहाँद्वारा कि मोर रेसिपी नुआ नुआ रेसिपी आपण पाखको जल्दी जल्दी पहुँची जिवो। तो चलतु आज रेसिपी स्टार्ट करवा। आज आम बनाऊे ब्रोकोली रेसिपी। तो आम जेहेतु आम ओडिया आमर खाइबा सब मसलादार, तो चलते सेमती ब्रोकोली गोटे मो मसलादार रेसिपी आपको शिखेबी। ये मुझे गोटे ब्रोकोली नहीं जाइए। ये ब्रोकोली को आम ए भल भाव में धोईकी काटी नेबा। आपड़ जानते ब्रोकोली रे बहुत सारा विटामिन सी, विटामिन के आ बहुत सारा प्रोटीन अच्छी आ बहुत ही हेल्दी यहाँ देहपाई। आपड़ जब पाँच तो ब्रोकोली खातु। यहीपरी भाव में ब्रोकोली को आम सब काटी नेबा। देखूँ मुझे काटी टी बड़ बड़ कर काटी नेबा। तो चलते आम नेक्स्ट प्रोसेस को जावा। तो ये मुझे गोटे कड़ाई तेल नहीं जाइए। मुझे रिफाइन तेल नहीं आप इच्छा अनुसार तेल ने। आमर ये तेल गरम हो गला। एवं से ब्रोकोली गुड़ी तेल में टे भाजी नेबा। जमती आम कोबी करमती भाजी नेबा। आप चाहिए ब्रोकोली को तेल नदी सिझे भी करें। आम एथे स्वाद अनुसार लुण पकईकी आपको आम फ्राए करने। बेसी भाजी पाने जस्ट टिके खाली फ्राए करने। तो आम सब भाजी होता भितर आम आम मसला प्रस्तुत करने। तो मसला मुझे नहीं धनिया गोटे चामच नहीं, जीरा गोटे चामच नहीं, रसुण मुझे 7-8टा नहीं, गोटे इंच अदा नहीं, आठी गोटे मो सुखिला लंका नहीं। आपड़ चाहिए आप राग अनुसार जी पकई कथा पकईबे। बस आपको आम पानी देके टे भल भाव गोटे फाइन पेस्ट करने। तो आमर मसला पेस्ट हो गला। आपको आम रखीदे साइड्रे। देखा आम ब्रोकोली भाजी है ना नहीं। तो ब्रोकोली आमर पूरा भाजी जाइए। बस ये भाजवा आम आम काढ़ी ना गोटे प्लेट को। आम मसला आम रेडी करवा। से कड़ई में मुझे सोरिष तेल टे नहीं जाइए। सोरिष तेल गरम होगापर मुझे पिज पकई देती। मुझे गोटे पिज नहीं, छोट पिज गोटे मीडियम साइज पिज नहीं। ताको टिके आम फ्राए करने ब्राउन कलर। तो ये आम पिज भाजी जाइए। तो ये आम पकईदे काश्मीरी चिली। मुझे हाफ चामच काश्मीरी चिली पाउडर नहीं और हाफ चामच हल्दी गुंड नहीं। तो आम हल्दी गुंड 5-10 सेकेंड टे फ्राए करने। तापर आम ये पकईदे आमर जो बटा हो मसला को रखी थे आम पकईदे। आम टे कषि ने। देखते ये आम मसला पूरा भल भाव में कषि हो जाए। एबे आम गोटे चामच पकईदे चिकेन मसला पाउडर। ताको आम आउ टे कषि ने। तो आम ए 2टा टमाटो को प्यूरी कर रखी थी। से टमाटो 2टार प्यूरी आम ये पकईदे। पकईदे आमर स्वाद अनुसार लुण। एबे आम आपको बहुत भल भाव में आउ थे कषि ने। एबे आम टमाटो फमाटो सब जहाँ मसला पकई बहुत ही बढ़िया भाव में कषि हो जाए। एबे आम पकई देवा से भजा हो रखी आम ब्रोकोली। आपको टिके अल्प समय मात्र 2-3 मिनिट आम टे मसला कषि ने। तो ये आम मसला पूरा कोबी आमर सॉरी ब्रोकोली पूरा कषि हो जाए। तो आम ए पानी पकईदे टे गरम पानी पकई नहीं। जिते भी आप पानी पकड़े तो गरम पानी ही पकईबे। तो देखो आपको आम आउ टे सिझा को छाड़देवा। कारण आर स्टेम गुड़ा सिझीनी। तो डेम्फ गुड़ा टे टाइम लगे सिझापी। तो ताको टे आम सिझापी गोड़े छकीदेवा कि समय। चलते देखा आम ब्रोकोली केमती होती। देखो केते सुंदर पूरा सिझी जाइए। पूरा सिझी जाइए। एबे किसी आरिया दरकार नहीं। आम खाली टे गरम मसला पकईदे। बस हो गला आम रेडी हो गला आम ब्रोकोली तरकारी।